मुझे सुपर कार के छोटे भैया मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहा है, हर जगह फंस जाती है तो मुझे अच्छा नहीं लगता। तो इसको करने वाले हैं कुछ नए चेंजेस। काफी दिनों से हम लोग की सुपर कार बहुत गंदी लग रही थी, आज हम लोग इसकी सर्विस करने वाले हैं बहुत तगड़े तरीके से। ले भैया जी ये भी आ गए। अब इससे कार पूरी गाड़ी को खोल के और इसके टायरों में लगा देंगे छम्मक छल्लू वाले टायर। तो सबसे पहले अपनी सुपर कार को साफ करने के लिए लेंगे हम लोग छोटा सा कपड़ा, क्योंकि भाई ये है बाबू मेरा थोड़ा मुसाई, क्योंकि भाई गाड़ी वाड़ी साफ करने की जिम्मेदारी इसको दे दी हमने। हम लोग की गाड़ी यहाँ पर तैयार हो चुकी है और हम लोग ने यहाँ पर लगाया नए नए थार के टायर। अब बारी आती है इसकी टेस्टिंग की, चलो चलते हैं।